वेलकम बैक टू माय डिलिशियस किचन। आई होप आप लोग ठीक होंगे, मज़े में होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे। मैं एक लंबे अरसे के बाद, एक लंबे ब्रेक के बाद आप लोगों से मिल रही हूँ। एक्चुअली आई हैव शिफ्टेड माय हाउस और बिकॉज ऑफ दिस कोरोना सिचुएशन आपको पता है कि रूल्स आर वेरी स्ट्रिक्ट, तो इसलिए कुछ चीज़ें डिले होती ही चली गई। आज हम बना रहे हैं बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। इट्स कॉल्ड NYC चिकन कार्ड स्टाइल, जिसको मैंने थोड़ा सा देसी टच दिया है अकॉर्डिंग टू आवर टेस्ट बर्ड्स, थोड़ी सी उस पर फ्यूजन करके। तो आई होप आप लोग बहुत इसको एंजॉय करेंगे। इट्स वेरी सिंपल और बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। तो शुरू करते हैं।
आप लोगों ने देखा कितनी सिंपल रेसिपी थी, कितनी जल्दी से हमने इसको बनाया है। अब आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करें। डू शेयर वीडियोस विद मी, शेयर योर पिक्चर्स विद मी। आप लोग इसको बनाएं और अगर कोई क्वेरी है तो यू कैन आस्क मी एनी क्वेश्चन और ज़रूर हमें अपडेट करें। एंड इट्स अ रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर विद योर फ्रेंड्स, एंजॉय माई रेसिपीज़। और इंशाल्लाह इस दफ़ा मिलते हैं दोबारा दूसरी बहुत ही मज़ेदार रेसिपी के साथ वेरी सून। स्टे ट्यून्ड।